तो आप लोग देख सकते हैं कि मेरा चिक्स का गाड़ी आ चुका है। तो देखिए मेरा ड्राइवर था और मेरा चिक्स है, तो किस तरह तो देख सकते हैं किस तरह से चिक्स यहाँ पे उतारा जाता है। तो इसकी वीडियो बने रही, आपको पूरा हर एक जानकारी देंगे। पोल्ट्री चिक्स कैसे आता है, किस तरह से उतारा जाता है। तो ये चिक्स बैग है जिसमें बच्चे रहते हैं और देखिए किस तरह से ये सब इसमें है। तो आप लोग भी पोल्ट्री फार्म चला रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें, वीडियो को आगे शेयर करते हुए देखिए किस तरह से नीचे उतार लिया गया है। इसको पेपर पे रखा गया है। इसमें हम टोटल 3600 बच्चे हैं और मेरे ड्राइवर साहब हैं जो मेरे चिक्स को लेके आए हैं। तो देखिए किस तरह से ये सब उतर के नीचे घूम रहा है, कूद रहा है। और ब्रेकफास्ट है इनका, तो बने रहे।